विशाल भाई आज क्या ऑफर लेके आए हो? आज हम लाए 15,000 में गेमिंग पीसी, वो भी 5 गिफ्ट के साथ। इसमें आपको मिलने वाला है मदरबोर्ड, आईफोन 6 जनरेशन का सीपीयू, 2 GB डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड मिलने वाला है, 55 GB की एसएसडी, 8 GB की रैम और 20 इंच का आपको मॉनिटर मिलने वाला है। और इसके साथ मिलेगा आपको फर्स्ट गिफ्ट ब्लूटूथ प्लस वाईफाई का सिंगल डोंगल मिलेगा आपको, जो एक में होगा, एक माउस पैड मिलेगा, एक हेडफोन मिलेगा और कीबोर्ड प्लस माउस का सेट मिलेगा आपको। आपको कमीशन से तो ये गिफ्ट सिर्फ उन लोग के लिए, उन व्यूवर्स के लिए है जो हमें फॉलो करके आए। जल्दी से फॉलो करो और आओ बेस्ट ऑफ लक।